सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चैनल। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक धमाकेदार अनबॉक्सिंग वीडियो, जिसमें कि हम आपको बताने वाले हैं इस बड़े से डिब्बे के अंदर क्या है। तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि यहाँ डिब्बा हमने अमेजन से मंगाया है। तो आइए देखते हैं इसके अंदर क्या निकलने वाला है। तो आपको पता है कि कोई भी सामान हम ऑनलाइन मंगाते हैं तो उसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी होती है, जो कि सेफ रहती है। तो इसके लिए हम सबसे पहले इसका टेप ओपन करते हैं। क्योंकि टेप निकालने के लिए तो निकालना ही पड़ेगा बॉक्स ओपन करने के लिए, ठीक है। देखते हैं इसके अंदर क्या निकलने वाला है। 1, 2, वाओ, व्हाट अ वंडरफुल पैकिंग बाय अमेज़न। वाओ, इसके अंदर आया है एक जेब्रानिक का कीबोर्ड, जो कि काफी बढ़िया दिख रहा है। तो आइए इसके बारे में आपको पूरा बताते हैं। इसके फीचर्स बताते हैं, क्या क्या फीचर्स रहेगा, कैसे क्या काम करेगा। हम आपको जेब्रानिक कीबोर्ड के बारे में पूरा आती है हमारे छोटे वाले बॉक्स को ओपन करने की। तो आइए इसको ओपन करते हैं। तो ओपन करते हैं इसको। वाओ, वाओ, ये आप देख सकते हैं इसका जो भी डिज़ाइन है वो कितना बेहतरीन तरीके से किया है। आप इसकी कीज़ देख लीजिए, कितनी सॉफ्ट है बिल्कुल। और इसका डिज़ाइन भी देखिए आप, कितना मस्त लग रहा है बिल्कुल। देखने में आपको एक ही में आपका मन ललचा गया होगा, यानी कि आपके मन में भाग गया होगा कि आप भी सोच रहे होंगे ऐसा कीबोर्ड मंगाने की, तो मंगा लीजिएगा, क्योंकि यहाँ बहुत अच्छा है। आइए हम आपको इसकी की टच करके दिखाते हैं इसमें, क्योंकि बिल्कुल भी साउंड नहीं आता है। बिल्कुल सॉफ्ट की प्रेस कर सकते हैं आप, मतलब पता भी नहीं चलेगा आपको कि आप की प्रेस कर रहे हो। बिल्कुल इस स्क्रीन टच की तरह काम करता है। इसकी की देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट है। यहाँ टच करके देखिए, बिल्कुल भी साउंड नहीं प्रोड्यूस होगा। देखिए इसका डिज़ाइन है, जो की का डिज़ाइन वो कितना मस्त तरीके से लग रहा है बिल्कुल, यानी कि टाइपिंग करने का मन करता है कीबोर्ड देख कर ही, ठीक है। तो ये इसके फीचर्स हो गए। आपको इसमें नंबर पैड या कीपैड जो भी आपका रहेगा वो अलग से मिलेगा, यानी कि इसका लेंथ और जो हाइट वगैरह है वो काफ़ी ठीक है। अब आपको मिलता है रिट्रैक्टेबल स्टैंड, जिससे कि आप अपने कीबोर्ड को आपके अनुसार बिल्कुल आप इसको रख सकते हैं। जैसे कि अपने को स्टैंड पे रखना तो स्टैंड पे, या फिर इसको बंद भी कर सकते हैं। तो यहाँ पूरा आप अपने अनुसार रख लेंगे, ठीक है। उसी के साथ आपको मिलता है एक केबल, जो कि 1.5 मीटर लंबा है, जो कि सिस्टम से तो आप तक काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा। सो हमने आपको इसकी पूरी अनबॉक्सिंग के बारे में बता दिया है। आपने भी पूरा वीडियो देखा, आपको कीबोर्ड पसंद आया होगा। तो चलिए अब बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो ये हमने मंगवाया है ओनली 349 में। आप भी मंगवा सकते हो, बहुत ही मस्त है। अब हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो बिल्कुल लाइक करिए, कमेंट करिए, अपने दोस्तों को शेयर करिए। और अगर आप भी ये कीबोर्ड मंगाना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो बाय बाय दोस्तों, लाइक एंड शेयर।